हेलो नमस्कार दोस्तों। जैसे आज 17 फरवरी है, आज शाम को ग्रुप डी का आंसर की आने वाला है, तो आप लोग जा कर के चेक कीजिए और देखिए कितना सही हुआ है कितना गलत हुआ है। और जैसे कि आपको डाउट है किसी भी क्वेश्चन पर, तो जैसे लगता है कि रेलवे की तरफ से गड़बड़ी हुई है किसी भी क्वेश्चन में, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। 50 रुपये लगता है एक क्वेश्चन को चैलेंज करने के लिए, तो आप चैलेंज कीजिए। उसके बाद अगर रेलवे की तरफ से जैसे क्वेश्चन गलत पाया गया तो आपको वो 50 रुपये रिटर्न कर दिया जाएगा और आपको मार्क भी बढ़ेगा। थैंक यू, जा कर के चेक कीजिए। धन्यवाद।